गाइस क्या हुआ जब भारत के इस पहलवान ने रोनाल्डो को ही चैलेंज कर दिया। दोस्तों मिलिए भारत के फेमस यूट्यूबर पवन साहू से, जो एक खतरनाक बॉडी बिल्डर है और इनके यूट्यूब चैनल पर 20 मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर है और ये बड़े से बड़े चैलेंज को पलक झपकते ही पूरा कर देते हैं। लेकिन इनकी अच्छी आदत यह है कि ये गरीब और लाचार लोगों का बहुत ही ज्यादा मदद करते हैं। तो वहीं पर हम सबके दिलों पर राज करने वाले रोनाल्डो, जो अपने दरिया दिली के नाम पर प्रसिद्ध है और रोनाल्डो मदद के नाम पर सबसे पहले स्थान पर आते हैं और इनकी तारीफ हमारे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी करते हैं। दोस्तों रोनाल्डो के सच्चे फैंस वीडियो को लाइक करके कमेंट में CR7 जरूर लिख देना।